वाह, ये पिक के बच्चे कैसे हैं भाई? ये तो बहुत सुंदर बच्चे हैं। वाह, ये तो अब सच में तो खेल इनके रहे लिए हैं। घर राहुल, बनाना अगर ये पड़ेगा भाई। सारे अरे बच्चे रात को वाह, बाहर आ गए तो गिर राहुल ने तो जाएंगे। बहुत देखो सुंदर घर यहाँ पर बना दिया कितने भाई बड़े पिक बड़े के लिए। छेद हैं। अगर बच्चे वाह, गिर कितने जाएंगे तो प्यारे उनको बच्चे चोट हैं लग यार। जाएगी। अरे हाँ रीता, तो बात तो वाह, सही ये कह बच्चे रही हो। नीचे ना रुको, गिर अभी जाए, मैं इनको इसको चोट लग तोड़कर एक जाएगी। नया घेरा बनाता हूँ। हाय तो हाय, चलो कितना सबसे प्यारा पहले घर बना बातों दिया। को अरे फाड़ मुंह लेता से, हूँ। अरे मुंह मेरे में पास चोट लग कुल्हाड़ी जाएगी नहीं है तो भाई। क्या हुआ, मैं अपने ये दांतों क्या से ही कर रहे फाड़ हो? लूंगा। राहुल, तुम कितनी जाकर मेहनत कोई कर रहे और हो काम करो, यार। इसको तो मैं फाड़